ऐसा लग रहा है अंदर को कुछ टूट चुका है, इस तरह साउंड कर रहा है दोस्तों। पहले जो साउंड कर रहा था हर चीज़ मतलब जो साउंड पहले हो चुका है। तो देखिए पूरा का बेयरिंग भी टूट चुका है, आप लोगों को दिखा देखिए बेयरिंग गाइस टूट चुका आप लोग कैम। हाय एवरीवन, फिर से एक नए आप सभी का स्वागत है। गाइस मेरे पास एक्टिवा देख सकते हैं, गाइस एक्टिवा आया हुआ आप लोग देख सकते हैं। इसका गाइस इंजन का काम करेंगे हम लोग। इसके इंजन का सबसे पहले साउंड सुन ले, तो इसका बात करेंगे किस तरह क्या करना है। इसका सबसे पहले साउंड सुनिए, फिर आप लोगों को दिखाता हूँ इतना गंदा साउंड। सबसे साउंड सुनिए, आप लोगों को दिखाता हूँ। ये चलो हम लोग फिर स्टार्ट करते हैं, आप लोगों को साउंड सुनाते हैं। स्टार्ट करेंगे, आप लोग साउंड सुनाएंगे। तो इतना गंदा आवाज़ पूरा उस तो गंदा आवाज़ कर रहा है। चलो हम लोग स्टार्ट करेंगे इसको। साइड में वन कर लिया, अब इसे स्टार्ट करेंगे। तो पर इसका आप लोग साउंड सुन सकते हैं, आप लोग साउंड सुन सकते हैं कितना गंदा साउंड कर रहा है। इंजन का उसका हर तरह साउंड कर रहा है, क्रैंक मतलब ना पूरा साउंड कर रहा है। तो चलिए फटाफट इसको ओपन करते हैं हम लोग, और फिर आप लोग दिखाते इसका क्या मतलब कंप्लेंट आया है, कितना अच्छा साउंड क्यों कर रहा है ना। आप लोग सुन सकते हैं पूरा गाइस साउंड ख़राब कर रहा है इसमें, मतलब हेड से इतना साउंड आ रहा है कि मतलब घुंघरू टूट चुका है, इस तरह साउंड कर रहा है। तो चलिए फटाफट ओपन करते हैं, फिर आप लोगों को दिखाते हैं इसको क्या हम लोग करेंगे। चलिए हेड सेंटर निकालते हैं, फिर आप लोगों को दिखाते हैं। हेड सेंटर निकालेंगे और उसका पिस्टन का भी काम जो भी होगा दिखा जाएगा। चलो फटाफट ओपन करते हैं। तो आप लोगों ने इसका साउंड सुन लिया, तो चलिए इसको फटाफट ओपन करते हैं इस इंजन को, और फिर आप लोगों को दिखाते हैं कि इसके अंदर क्या क्या हम लोग काम करेंगे। तो चलिए फटाफट ओपन करते हैं, फिर आप लोग को दिखाते हैं कि हम लोग क्या क्या काम करने वाले हैं। वीडियो इंटरेस्टिंग है, वीडियो को पूरा देखिएगा। साथ चैनल पहले हो रहा है चैनल को सब्सक्राइब किया गाइस। मेरा इस चैनल आपको डेली मिलती रहेगी, बाइक स्कूटर बुलेट से जानकारी मिलती रहेगी। चलिए लेट्स गो स्टार्ट। फटाफट ओपन करते हैं, फिर आप लोग को दिखाते हैं कि इसको हम लोग क्या क्या आखिर करने वाले हैं, क्या क्या पिस्टन खराब हुआ, क्लच का क्या काम होगा, सारा चीज़ बताएंगे। तो बन रहे हैं वीडियो को, तो चलिए खोलते हैं, फिर आप लोग दिखाते हैं क्या क्या सामान खराब बना है। तो मैंने फाइनली इस इंजन को ओपन कर लिया। और इंजन ओपन गाड़ी इधर रखा हुआ है, और इंजन ओपन करने इतना गंदा हालत गाइस मैंने सोचा भी नहीं होगा। देखिए इसका सबसे पहले से क्लच का वेरिएटर दिखा दो। देखिए इतना गंदा वेरिएटर का हालत देखिए, पूरा उसको मतलब गोली जो वेरिएटर का होता है रोलर पूरा उसका कट चुका है। कटने के साथ साथ उनका पिन इतना ज़्यादा पहले है कि आपने शायद कभी लाइफ में देखे नहीं होंगे इतना पहले। देखिए इतना ज़्यादा गाइस हम लोग का पिन पहले है, कभी सोचे आपने इतना ज़्यादा गाइस हम लोग का पिन पहले हो चुका है। ये गाइस हमारा पूरा डेड है, नहीं चलेगा, सब चेंज करेंगे। साथ ही साथ इसका पिस्टन का आपको हालत दिखा दूँ। तो पिस्टन गाइस इतना गंदा हो चुका है। पिस्टन देखिए पूरा गाइस पिस्टन का कंडीशन इतना ख़राब हो चुका है, क्या बताऊँ, पूरा पिस्टन का कंडीशन ख़राब है। साथ ही साथ इसका हम लोग का जो कैम शाफ्ट इसका गाइस बेयरिंग भी टूट चुका है। आप लोगों को दिखा देखिए बेयरिंग गाइस टूट चुका है आप लोग कैम शाफ्ट का। देखिए कैम इसी कारण इंजन जो इतना शोर मचा रहा था ना, मेन कारण है ये। और कैम शाफ्ट का बेयरिंग ख़राब हो चुका था। इसका रोकर हम पूरा ख़राब, हम लोग का रोकर हम पूरा तो रोकर ख़राब है, पूरा रोकर नहीं चलेगा, रोकर दोनों चेंज होगा। सारा टाइमिंग चेंज इसका मैं चेंज करूँगा। तो हेड सेंटर गाइस मेरा लेथ आ चुका है काम के लिए। गाइस मेरा बगल में ही लेथ है, हमको इस सब के लिए तुरंत काम हो जाता है। तो बगल में मैं लेथ काम नहीं था, तो मैं उसको बोलकर लेथ में रख के आ चुका हूँ हेड और सिलेंडर। तो उन सभी चीज़ें काम करेंगे, पिस्टन का काम करेंगे, हेड सेंटर भाल गाइड वगैरह सब कटा हुआ था। इसके बाद ही हम लोग फिटिंग करेंगे। तो चलिए लेथ से मैं सारा सामान लाता हूँ, इसका क्लीन करता हूँ, साफ़ सफाई करता हूँ। इसके बाद आप लोगों को दिखाता हूँ क्या क्या इसके अंदर सामान डाल रहा हूँ और क्या क्या चेंज करता हूँ, और अच्छा से समझ में आएगा। और कितना दाम का सामान का प्राइस क्या है वो भी आप लोग को बता दूँगा। पिस्टन का क्या प्राइस है, क्लच का क्या प्राइस है, वेटर रोलर का क्या प्राइस है, टाइमिंग चेन का क्या प्राइस है, हर एक चीज़ के बारे में आप लोगों को जानकारी मिल जाएगा। तो चलिए लाने के बाद फिर मिलते हैं आपसे। तो गाइस तो मैंने इस इंजन का जितना भी हम लोग का पार्ट पूछा था सारा मैंने लेकर आ चुका। देख सकते इंजन गाइस मेरा इधर तो उसका कंप्लीट है सारा। इसको मैंने अच्छा से सफाई किया है। इंजन का तो पहला पार्ट है मतलब इंजन सफाई होना, मैंने अच्छा से साफ़ किया। आपको देख सकते हैं पूरा क्लच कवर वगैरह जितना भी नट बोल्ट होता है सारा चीज़ को अच्छा से मैंने साफ़ कर लिया। प्लस सामान भी आ चुका। मैं A to Z जेन्युइन सामान यूज़ कर रहा हूँ, एक भी लोकल सामान नहीं, हर चीज़ जेन्युइन यूज़ कर रहा हूँ। और इधर हम लोग कचरा सामान इधर रखा हुआ पूरा। तो इधर चलिए आपको एक एक सबका MRP बता देता हूँ, कौन सा सामान कितने MRP का है। तो आप लोग को पता चला आप इंजन नंबर करते हैं एक्टिवा का, तो आपको एक आइडिया लग जाए कि हम इंजन हम लोग कितना खर्चा आने वाला है। तो इसमें गाइस मैं A to Z सामान डाल रहा हूँ, कुछ भी ऐसा चीज़ नहीं इसमें छोड़ रहा हूँ, ताकि इंजन के अंदर सब कुछ A to Z काम कर रहा हूँ इसमें। तो एक एक करेगा इसमें हर एक चीज़ का सामान का दाम बता देता हूँ कि कितना कौन सा सामान हम लोग कितना प्राइस में आएगा। आपका आइडिया लग जाएगा, इंजन अगर करते हैं आपको आइडिया लग जाएगा हम लोग का सामान इतना में आ जाएगा। तो एक गाइस हम लोग का प्राइस का वेरिएटर बॉडी का आप लोग देख सकते हैं 360 रुपये का वेरिएटर बॉडी है क्लच का। इसके बाद गाइस हम लोग का क्लच का सामान का बेल्ट इसमें डाल रहा हूँ। बेल्ट है गाइस इसका 450 रुपये का क्लच का बेल्ट है, एक बेल्ट है क्लच का। इसका गाइस हम लोग का पूरा वर्ल्ड किट डाल रहा हूँ, वर्ल्ड किट है। इसका हम लोग का कैम शाफ्ट है, कैम शाफ्ट के MRP आप देख सकते हैं 1100 रुपये गाइस। कैम शाफ्ट के MRP 1100 रुपये आप लोग देख सकते हैं, कैम शाफ्ट का MRP है। गाइस हम लोग का सेंटर पिन है बॉडी का 215 रुपये का सेंटर पिन है। टाइमिंग चेन है आप लोग देख सकते हैं, मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूँ कि टाइम वीडियो लॉन्ग हो जाएगा ना। 215 रुपये का टाइमिंग चेन है। गाइस हम लोग का वेरिएटर रोलर है, वेरिएटर रोलर ऐसे तो 230
293 रुपये का इसका रोलर है, वेरेटर रोलर। गैस हम लोग का टेंशनर है, टेंशनर के MRP देख सकते हैं 250 गैस टेंशनर के MRP है टेंशनर। इसके बाद हम लोग का तो हम लोग का बॉडी में लगेगा ही भी। तो गाइड और डायमेंशन का गाइड है, दोनों गाइड आप लोग देख सकते हैं। एक का तो 97 रुपीज़ एक गाइड के MRP है। हेड रबर है, जब भी इंजन करे हेड रबर चेंज कर दे वरना ऑयल लीकेज का समस्या आ सकता है, इसलिए गाइस ओरिजिनल हेड रबर यूज़ कर रहा हूँ हीरो का। अच्छा, हीरो का हर चीज़ क्यों ले आप लोग काफ़ी सारे कमेंट कर सकते हीरो का सामान क्यों लेते गाइस। हीरो का सामान का MRP कम आता है, इसलिए हीरो को यूज़ कर रहा हूँ। यही समय होंडा का लेते हैं, होंडा का ज़्यादा दाम आता है, इससे होंडा यूज़ नहीं करता हूँ। हीरो सेम गाइड लग जाएगा। तो इसका ब्रेक शू है, देख सकते हैं ब्रेक शू का मार्कर को देखिए। और एक बल्ब हेड गार्ड बल्ब कटा हुआ था। एक गाइस तो ओरिजिनल एनजी की क्या प्लग डाल रहा हूँ, ओरिजिनल प्लग है। और एक होंडा का इंजन ऑयल डालूंगा। इतना काम करने के बाद हम लोग इंजन मस्त हो जाएगा। और इधर मैं बोर क्या हूँ क्या बताता हूँ, देखिए उषा का पिस्टन अंदर सिलेंडर का पॉलिश किया हूँ, क्योंकि पहला नंबर पे पिस्टन है, 25 साइज़ का पिस्टन आप देख सकते हैं, 25 साइज़ का पिस्टन है। और क्रेन का पूरा काम मैंने किया, इसका रड चेंज किया मैंने। और मेन बेरिंग दोनों बेरिंग मैंने नया डाला, देख सकते हैं नया नया डाला है। हेड का मैंने पूरा कंप्लीट काम किया, एक जेन्युइन पैक यूज़ कर रहा हूँ। और इतना काम करने के बाद इंजन का साउंड क्वालिटी बेहतर से बेहतर निकलेगा। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं, फटाफट इन सभी चीज़ को पैक करते हैं, आप लोग को फिर रियली साउंड सुनाते हैं इंजन का साउंड हम लोग किस तरह से निकलता है। आप लोग को एक आइडिया लग चुका है कितना कौन सी सामान कितना MRP का आने वाला है। तो चलिए फटाफट पैक करते हैं, फिर आप लोग को देखते हैं। अगर फिटिंग चाहते हैं वीडियो देखना एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, कंप्लीट इंजन फिटिंग आपको वीडियो मिल जाएगा। तो चलिए फटाफट इन सभी चीज़ को पैक करते हैं, फिर आप लोग को दिखाते हैं रियल इसका साउंड किस तरह निकलता है। चलिए फटाफट सोच के फिटिंग करते हैं। सो गाइस तो मैंने फाइनली इस स्कूटी को मैंने कंप्लीट कर दिया, जो मैंने इंजन का काम था ना, मैंने सारा चीज़ करके इंजन को फाइनली पैक करके आप देख सकते हैं पैक हो चुका है। एक बार स्टार्ट करके सबसे पहले साउंड सुना देता हूँ, फिर बात करता हूँ फिर बात करता हूँ। तो सबसे पहले स्टार्ट करूँगा, तो इजीली स्टार्ट हो जाएगा, मुश्किल नहीं होगा, धीरे स्टार्ट होगा। चलिए स्टार्ट करते फिर आपको साउंड सुनाते किसका साउंड किस तरह निकला है। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट इजीली हो जाएगा, सिंगल सेल्फ में सिंगल सेल्फ में स्टार्ट होगा। तो साउंड सुनाते हैं आप लोगों को। अभी गाइस हम लोग का स्कूटी स्टार्ट है, तो आप इसका साउंड सुन सकते हैं, आप किस तरह से साउंड कर रहा है। दोस्त का साउंड कहीं से भाई कुछ चीज़ का साउंड नहीं, पहले का बार आवाज़ सुनिए आप लोग इस तरह पहले जो साउंड कर रहा था, हर चीज़ मतलब जो साउंड पहले पूरा इंजन ऐसा इंजन तो कुछ टूट चुका है, इस तरह पहले का साउंड था। अभी का साउंड आप लोगों ने सुना, कुछ भी साउंड नहीं कर रहा, पूरा उसका इंजन शांत हो चुका है। चलिए बंद करते हैं बाइक को। आप अगर इसका पहले का साउंड सुन लीजिए, किस तरह पहले का साउंड कर रहा था और अभी किस तरह साउंड कर रहा है, वो साउंड सुनिए। पहले का साउंड सुनिए, इसके बाद अभी किस तरह साउंड कर रहा है बाइक में। पहले कितना साउंड खराब कर रहा था, अभी का साउंड कितना मस्त हो चुका है, दोनों आप डिफरेंस पता कर सकते हैं। तो पहले का साउंड सुनिए, फिर आपसे बात करता हूँ मैं। इधर सुनिए तो पहले का साउंड और पहले का साउंड सुनिए, इतना गंदा इंजन में साउंड कर रहा है। आप लोग क्या बता पहले का साउंड, इतना मतलब ना गंदा हालत था, क्या बताऊँ आप लोग को कि मतलब इतना गंदा साउंड कर रहा था, ये आप लोग को बता नहीं पाया, मतलब पूरा गंदा साउंड कर रहा था इसमें। तो आप लोगों ने देखा इसका मैंने पूरा कंप्लीट इंजन का काम किया, हर सामान को चेंज किया, सारा सामान जेन्युइन लगाया, इसका इंजन को इसमें रनिंग किया। तो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल पहले बार आया है चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर कुछ अच्छा सा जानकारी लेकर।